देख सकते हो यहाँ पे फर्स्ट मोड में आपको किस तरह यहाँ पे देखने को मिलता है। तो चलिए यहाँ हम पे आते हैं बॉक्स कंटेंट की तरफ। यहाँ पे तो आपको एक अंदर एक और डिब्बा देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो किस तरह यहाँ पे डिब्बा दिया गया है, और आप जो है देखोगे यहाँ काफ़ी कमाल का पैकिंग यहाँ पे दिया गया है। कोई भी चीज़ इधर उधर आपको देखने को नहीं मिलेगा, काफ़ी टाइटली यहाँ पे पैक किया गया है। अगर आप इसे गिराते भी हो तो यहाँ पे कोई सामान बाहर वगैरह नहीं आता है। तो चलिए यहाँ पे खोल लेते हैं इस डिब्बे को, इसमें अंदर क्या क्या आपको देखने को मिलता है। तो भाई सबसे पहले यहाँ पे आपको एक रबर कवर दिया गया है, उसके बाद यहाँ पे कुछ यूज़र मैनुअल गाइड है, और यहाँ पे जो है कुछ वारंटी वगैरह है। और ये है हमारा USB केबल, इसे भी हम रखते हैं साइड में। और यहाँ पे आता है भाई चार्जर। तो ये भाई ये नॉर्मल चार्जर है, कोई यहाँ पे खास यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो भाई आप जो है यहाँ पे फ़ोन की जो है यहाँ पे फर्स्ट लुक देख सकते हो। आपको जो है ये फ़ोन किस तरह यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। अगर यहाँ पर बात करें भाई फ़ोन की सामने की तरफ, तो यहाँ पे जो है आपको 5.8 इंच की HD प्लस डिस्प्ले दिया गया है, जो 19:9 के साथ आता है। ये जो है MI का फर्स्ट फ़ोन होगा जो बजट में आपको यहाँ पे नोच प्रोवाइड कर रहा है। इस फ़ोन में जो आपको ऊपर की तरफ जो है आपको एक पतला नोच देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो है फ़ोन आपको जो है काफ़ी बेजल लेस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। फ़ोन के पीछे की तरफ जो है आपको यहाँ पे 12+5 का यहाँ पे डबल कैमरा देखने को मिलेगा विथ LED फ्लैश, और यहाँ पे जो है बीच में एक जो है फिंगरप्रिंट भी दिया गया है, और नीचे की तरफ जो है MI का ब्रांडिंग यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पर बात करें भाई फ़ोन की फ्रंट कैमरे की, तो यहाँ पे जो आपको 5 मेगापिक्सल का सिंगल सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा, जो बहुत सारे AI फीचर्स से लैस है। और यहाँ पे जो है आपको फेस अनलॉक जैसे फीचर्स वगैरह भी आपको देखने को मिल जाएगा। वहीं पे बात करें भाई फ़ोन की प्रोसेसर की, तो यहाँ पे जो है आपको स्नैपड्रैगन का 625 प्रोसेसर देखने को मिलेगा। वैसे तो ये प्रोसेसर थोड़ा पुराना हो गया है, लेकिन आपको जो है काफ़ी कमाल का यहाँ पे परफॉर्मेंस वगैरह ये प्रोसेसर दे सकता है। यहाँ पे जो है 4000 mAh की बैटरी दिया गया है, जो आप जो है फुल डे आराम से यूज़ कर सकते हो। वहीं पे बात करें भाई इस फ़ोन की प्राइस वगैरह की, तो ये जो है फ़ोन एक चाइनीज़ वेरिएंट है, और यहाँ पे जो है ये टैक्स ब्लिक्स पे निकल के आया था। तो आप जो है इनके ऑफिशियल चैनल्स पे जाके आप इस वीडियो का फुल लाभ उठा सकते हो। और इस फ़ोन की जो है 25 जून को जो है यहाँ पे चाइना के अंदर लॉन्च डेट है। तो यहाँ पे देखने वाली बात होगी कि इसकी प्राइस वगैरह क्या हो सकता है। तो भाई आशा करता हूँ कि आप सभी को ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप इस तरह हमारे साथ जुड़े रहना चाहते हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।